नमस्कार दोस्तों। बरसात में हम सबको भीगना बहुत ज़्यादा पसंद होता है और हम कभी जान के और कभी अनजाने में बरसात में भीग ही जाते हैं। और जब हम भीग जाते हैं तो हमें सर्दी, जुकाम और बुखार जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप बरसात में भीग गए हैं और आपको सर्दी जुकाम हो गई है तो कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ करना चाहिए, और अगर आप वो मेडिसिन पहले से ले लें तो आपको सर्दी जुकाम ना हो। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। रेनी सीज़न इंडिया में आ गया है और बरसात झमाझम हो रही है भारत में, कहीं ज़्यादा कहीं कम। आपके यहाँ भी हल्की हल्की झिमझिम झिमझिम बारिश होने लगी होगी और आपका भी मन करता होगा कि आप बाहर जाएं और बारिश का आनंद लें। कभी कभी हम ऑफ़िस जाते हैं और ऑफ़िस जाते समय हम भीग जाते हैं। कभी कभी ऐसे हम कुछ काम से जाते हैं और भीग जाते हैं। बच्चे खासकर भीगना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, जानबूझकर बाहर चले जाते हैं और भीग के आते हैं घर में। हम भी बच्चे थे और हम भी खूब भीगते थे और मम्मी पापा को परेशान करते थे। तो अगर आप मम्मी पापा हैं और आपके बच्चे बार बार भीगते हैं तो उन्हें सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं बरसात में। और ये प्रॉब्लम्स बहुत ही आम है। और आप भी अगर बाहर जाते हैं और छाता लेके नहीं जाते या रेनकोट लेके नहीं जाते हैं, या रेनकोट के अंदर भी कभी कभी पानी चला जाता है, तो उसके कारण आपको सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार जैसी समस्याएं हो जाती हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कि आप कौन सी मेडिसिन यूज़ करें और उसको यूज़ करने के बाद आप बाहर जाएं। और अगर आप भीगना चाहते हैं, मज़ा लेना चाहते हैं बरसात के, भीगने के बाद भी आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो, अगर आप गलती से भीग जाएं तब भी कोई भी प्रॉब्लम ना हो, तो बरसात में अगर आप भीगते हैं तो सर्दी, खांसी, बुखार से बचने के लिए डलका मारा बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। जब भी बरसात में पानी में भीगने के कारण अगर आपको सर्द गर्म होता है और सर्दी हो जाती है, खांसी हो जाती है, तो उसके बचाव के लिए डलका मारा बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। ये सर्दी को नहीं होने देती, ना ही खांसी को होने देती, और सर्द गर्म से ये आपको बचाती है। तो डलका मारा आपको 30 CH पोटेंसी में यूज़ करना है। मैं यहाँ पर पिक्चर लगा देता हूँ, आप अच्छे से देख लीजिए। 2 बूंद आपको पीना है डायरेक्टली टंग में, 2 बूंद टपका लीजिएगा डायरेक्टली टंग में, बस इतना ही आपको करना है। उसके बाद आप बरसात में घूमें फिरें और पानी का आनंद लें। आपको कोई भी सर्द गर्म जैसी समस्याएं बिल्कुल भी नहीं होगी, ना सर्दी होगी, ना खांसी होगी और ना ही बुखार होगी। दोस्तों, डलका मारा बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। एज अ प्रिवेंटिव मेडिसिन ज़रूर यूज़ करें और अपने बच्चों को तो ज़रूर दें, क्योंकि आप तो वैसे भी जानबूझ के बहुत कम ही भीगते हैं, लेकिन बच्चे बहुत ज़्यादा जानबूझ के भीगते हैं और बाहर जाना, भीगना पसंद होता है और बच्चों को सर्द गर्म बहुत जल्दी हो जाता है। तो ऐसे में डलका मारा 30 1 बूंद बच्चों को अगर आप दे देंगे तो उनको ये प्रॉब्लम नहीं हो। तो अब चलते हैं कि अगर सर्दी, खांसी, बुखार ये हो गया है तो कौन सी मेडिसिन यूज़ करनी चाहिए। तो डलका मारा तो यूज़ ही करिए। डलका मारा 30 आप 2 बूंद सुबह, दोपहर, शाम, मतलब 3 बार आप दीजिए। अगर बच्चा है तो 1 बूंद सुबह, दोपहर, शाम दीजिए। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इससे सर्दी, खांसी, बुखार बहुत जल्दी ठीक हो जाती है अगर वो बरसात के कारण हुई है। दोस्तों, दूसरी मेडिसिन है एकोनाइट। दोस्तों, एकोनाइट सर्द गर्म के लिए, जैसे ठंडी और गर्मी वाला जो टेम्परेचर चेंज होता है बॉडी का, और उसके कारण बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे सर्दी, खांसी, बुखार, ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं। तो तुरंत अगर आप एकोनाइट देते हैं तो सर्दी, खांसी, बुखार तुरंत ही ठीक हो जाती है। तो एकोनाइट 30 CH पोटेंसी में देना चाहिए और बच्चे को 1 बूंद दिन में 4 से 5 बार दीजिए। अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो 1-1 घंटे में भी आप रिपीट कर सकते हैं। 1 बूंद डायरेक्टली टंग में डालिए और 1-1 घंटे में रिपीट करिए। सुबह से देंगे मान लीजिए तो शाम तक प्रॉब्लम बच्चे की पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। और सर्दी अगर तुरंत, जैसे नाक बहती है और सर कर रहा है बच्चा, तो उसी समय देंगे तो शाम तक सर्दी ही ठीक हो जाएगी, तो खांसी और बुखार आने की नौबत ही नहीं आएगी। और अगर बड़ों को है तो 1 बूंद की जगह 2 बूंद आप एकोनाइट यूज़ करिए 30 CH पोटेंसी में। तीसरी मेडिसिन है यूपटोरियम पर्फ। ये भी आपको
30 CH पोटेंसी में ही यूज़ करना है। यूपटोरियम पर्फ बुखार के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, सरद गर्म के लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। इन्फेक्शन हो जाता है वायरल, खासकर बरसात में, उसके लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो सरद गर्म और वायरल इन्फेक्शन और बुखार के लिए यूपटोरियम पर्फ ज़रूर देना चाहिए। यूपटोरियम पर्फ 30 आप 1 बूंद बच्चे को दिन में 4 से 5 बार दीजिए। अगर बहुत तेज़ बुखार है तो आप 1-1 घंटे में रिपीट भी कर सकते हैं। सुबह से देंगे तो शाम तक बुखार उतर जाएगी और प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। दूसरे दिन आप 1 बूंद दिन में 4-5 बार दीजिए, तीसरे दिन भी दीजिए, 3 दिन तक दीजिए, प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक हो जाती है। बड़ों को अगर आपको देना है तो 1 बूंद की जगह आप 2 बूंद दीजिए। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है यूपटोरियम पर्फ, खासकर बुखार के लिए और सर्दी के लिए। लास्ट में एलियम सीपा। दोस्तों बच्चा बहुत ज़्यादा भीग के आया है और थोड़ी देर बाद काफ़ी नाक बह रही है, बहुत ज़्यादा सर्दी हो गई है, तो एलियम सीपा बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। 1 बूंद दिन में 3 बार दीजिए, शाम तक बच्चे की नाक बहना बंद हो जाएगी। अगर आप बड़े हैं तो 2 बूंद यूज़ करिए। अगर किसी को बुखार भी है, सर्दी भी है, तो आप डलका मारा 30, एकोनाइट 30, यूपटोरियम पर्फ 30 और एलियम सीपा 30, ये चारों को आप मिला लीजिए और मिलाने के बाद 1-1 बूंद 1-1 घंटे में दीजिए बच्चों को, और बड़ों को 2 बूंद 1-1 घंटे में दीजिए। बहुत ही इफ़ेक्टिव कॉम्बिनेशन है ये, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर बरसात में प्रॉब्लम है तो ज़रूर इस कॉम्बिनेशन का उपयोग करके देखिएगा। अगर किसी को सर्दी भी है और बुखार भी है और साथ ही साथ खांसी भी है, तो जो कॉम्बिनेशन है, जो मेडिसिन मैंने आपको बताई, वो दीजिएगा और साथ में एक कफ सिरप दीजिएगा, वीज़ल मिक्सचर कफ सिरप। इसमें मेरा वीडियो है, ज़रूर आप देखिएगा। और वीज़ल मिक्सचर कफ सिरप बहुत ही इफ़ेक्टिव कफ सिरप है, बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए भी। खासकर जो सरद गर्म के कारण खांसी होती है, उसमें म्यूकस बहुत ज़्यादा बनता है, कफ बहुत ज़्यादा बनता है, खरखराहट बहुत ज़्यादा हो जाती है। वीज़ल मिक्सचर कफ सिरप जो है वो बहुत ही अच्छा एक्सपेक्टोरेंट भी है और कफ़ को भी ठीक करता है। तो जो कफ़ है, घरघराहट है, वो पूरी तरीके से ठीक हो जाती है और धीरे धीरे खांसी भी ठीक हो जाती है। तो बच्चों को लगभग 3 से 5 ml दिन में 4 से 5 बार दीजिए और बड़ों को 8 से 10 ml दिन में 4 से 5 बार दीजिए। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दे गया तो उसको दबाना बिल्कुल मिलेगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दे गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल होम्योपैथिक रिलेटेड, डिसीज़ रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपको इस तरह की बीमारी है तो मेरे चैनल में जाके बीमारी के बारे में जान सकते हैं, उसके होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जान सकते हैं। दोस्तों नीचे शेयर की बटन देगी तो अपने फेसबुक, व्हाट्सएप अकाउंट में ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।